न्यू ब्लॉग। सो भाई आज हम जा रहे हैं हमारे गाड़ी का वरना का कोई छोटा सा काम है करवाने, जो कि एक शॉकअप की शायद नॉइज़ आ रही है छोटी सी ठक ठक करके। वो सामने के शॉकअप का, लास्ट टाइम मैंने पीछे के शॉकअप का करवाया था, तो मैं सोचा आज सामने के शॉकअप का अपना काम करवा लूँ। सो मैं वही करवाने जा रहा हूँ अपने गैरेज पे। तो मैं दिखाऊंगा, मैं ट्राई ये कर रहा हूँ कि एकदम कम बजट में अपना काम करूँ, तक क्योंकि ये गाड़ी का मेंटेनेंस थोड़ा हाई है। मैं हाई इसमें भी कर सकता हूँ, लेकिन मैं सोच रहा हूँ थोड़ा कम इसमें अगर किया तो होता है या फिर नहीं होता। मैंने अपना बाइक छोड़ के नीचे वॉइस नॉइस के लिए जो ऐसी वेट से नॉइज़ आ रही है, वही नॉइज़ हमको बंद करवाना है। वो मैंने अपने शॉकअप वगैरह खुलवा दिया हूँ, ये दोनों शॉकअप है सामने के, जो पूरा सेटअप ही खुल के दे दिया उन्होंने। और उसके साथ में एक रॉड है, मैं दिखाऊंगा एक्सल रॉड क्या बोलते हैं उसको, उसका भी शायद प्रॉब्लम हो सकता बोले, तो वो मैं डिपेंड करेगा जब मैं बताऊंगा अपने शॉकअप वाले को। तभी मैं जा रहा हूँ अपने शॉकअप वाले के पास, अपने शॉकअप लेके। सो गाइस, ये है अपना शॉकअप जो मैंने बनवाने के लिए दिया था। इसका मेरा प्रॉब्लम कुछ भी नहीं था, खाली इसका गैस जो है वो ख़त्म हो गया था। तो ये हमारे भैया की शॉप है, राजू रिपेयरिंग शॉप। भैया ने पूरा काम इसका करके दे दिए। सिर्फ एक शॉकअप के इन्होंने मेरे से 800 रुपये लिए, और 2 शॉकअप के वैसे मिला के 1000 रुपये। इसके अलावा मुझे दूसरा आइटम जो बता रहा था वो गया था मेरे गाड़ी का ये शॉकअप के साथ में आता है ये रॉड। इसका ये बूश मेरा कट गया था, तो मैंने नया परचेस करने लगा भैया ने, तो मैंने ये वाला परचेस किया था। सस्पेंशन एंड स्टीयरिंग का पार्ट से ये ऐसा पूरा आता है। ये मेरे को पड़ा है सिर्फ 800 रुपये में। तो भैया 800 मेरा 1600 रुपये का खर्चा हुआ है अभी तक। अभी मैं ले जाके देता हूँ अपने मिस्त्री को, उसके बाद वो गाड़ी में फिट करेंगे आगे, तो उसके बाद पता चलता है आगे और क्या दिक्कत है इसके अंदर। तो ये है भाई अपनी गाड़ी, और ये यहाँ का शॉकअप जो है निकला हुआ है, तो ये वाले है। काफ़ी बढ़िया बना के दिया उन्होंने, एकदम क्लीन सब करके दिया है। तो भाई अभी आपने देख लिया होगा, अपने गाड़ी की नॉइज़ हो चुकी है बंद, जो कि मेरे को लगभग पूरा पड़ गया मिस्त्री का पकड़ के, और ये सब पकड़ के समझ लो मेरे को 2200-2300 रुपये का पूरा खर्चा आ गया है इसका। व्हील स्टीयरिंग एंगल करके कोई रॉड थी दोनों, वो उसके बुश गए थे, तो मैंने पूरी रॉड डाला, वो पड़ी मेरे को 800 रुपये की पेयर। एंड उसके बाद जो गैस थी, शॉकअप की गैस ख़त्म हो गई थी। शॉकअप वगैरह अच्छे थे, तो मैंने गैस ही सिर्फ फिलअप करवाया। उसकी गैस फिलअप करवाने के बाद ही मेरा काम हो गया था। सो वो सब फिलअप करवाने के बाद एंड मिस्त्री का जो हुआ वो खर्चा देने के बाद 2200 रुपये मेरे को काफ़ी पड़ गया। तो मेरी नॉइज़ वगैरह जो थी सब बंद हो गई है। तो इसी के साथ मेरा वीडियो यही ख़त्म होता। मैंने जो शॉर्टकट में था वो बताने की कोशिश किया।